दोस्तों, जब काइन मास्टर में हम वीडियो एडिट करते हैं तो उसमें एक समस्या आ जाती है। जब हम वीडियो को बनाते हैं तो उसके लास्ट के कुछ टाइम पे आवाज़ जो है बिल्कुल कम हो जाती है। तो दोस्तों, आज मैं इस समस्या को सॉल्व करके बताऊंगा। तो देखिए, जैसे ये एक वीडियो है, इसको मैं पहले प्ले करके दिखाता हूँ। कहते हैं अगर किसी चीज को दिल से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। ऐसा ही हुआ मुंबई स्लम में रहने। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा कि इस वीडियो को जब हम प्ले करते हैं तो लास्ट तक आते आते वीडियो बिल्कुल कम हो जाती है, लास्ट के 4-5 सेकंड के लिए। तो इस समस्या का हम समाधान आज करेंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो वीडियो के लेफ्ट साइड में आप देखिए एक सेटिंग का ऑप्शन है, ये देखिए, इस पर हम क्लिक करेंगे। अब देखिए दोस्तों, ये ऑडियो की सेटिंग आ गई है। अब ये ऑडियो फेड इन और नीचे आया हुआ है ऑडियो फेड आउट। तो ये ऑडियो फेड आउट के नीचे आप देखिए कि ये 4 सेकंड यहाँ पे लिखा हुआ है। तो दोस्तों, इसकी जो सेटिंग है इसको हमें बंद करना पड़ेगा। हम इसके टाइम को घटा बढ़ा भी सकते हैं। अगर हम ये 4 सेकंड है, इसको अगर हम बढ़ा देंगे, मान लो हमें ये कर दिया 15 सेकंड तक, तो ये 15 सेकंड पहले से ही आवाज़ जो है कम होना शुरू हो जाएगी। और अगर हम इसको 0 पर करेंगे तो 0 पर आकर ये कम होगी। तो हमें क्या करना है कि इसको कहीं पे भी आवाज़ को कम नहीं करना है। तो इसके लिए दोस्तों, या तो हम हर बार इसको 0 पे करें या हम इस ऑप्शन को ही बंद कर देते हैं। ये देखिए दोस्तों, अब हम ऑडियो फेड आउट जो है इसको हमने ऑफ कर दिया। अब देखिए दोस्तों, अब हम वीडियो को दोबारा प्ले करके देखते हैं। ये हमने वीडियो को प्ले किया। कहते हैं अगर किसी चीज को दिल से चाहो तो पूरी कायनात उसे तुमसे मिलाने की कोशिश में लग जाती है। ऐसा ही हुआ मुंबई स्लम में रहने वाले। तो देखा दोस्तों, अब वीडियो में कहीं भी आवाज़ कम नहीं हो रही है। तो दोस्तों, आई होप कि आपकी जो समस्या है वो उसका समाधान हो गया होगा और आपको पता चल गया होगा कि कैसे इसकी ऑडियो की आवाज़ जो लास्ट में कम हो जाती है उसका सॉल्यूशन आपको मिल गया होगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।